दोस्तों आप जो पोलो देख रहे हैं वो कोई मामूली पोलो नहीं है, इसमें इतनी मॉडिफिकेशंस हो रखी है। अगर आप इसके मैकविल देखते हो, GTR के मैकविल से, जो कि अराउंड 1 लाख के आते हैं, US से इम्पोर्टेड है। और इसमें गाड़ी में BMC का एयर फिल्टर डला हुआ है। और यहाँ पर आप देख रहे हो साइलेंसर इसका तो स्ट्रेट पाइप एंड डाउन पाइप दोनों लगे हुए हैं। अब मैं आपको सुनाता हूँ तहलका। बाप रे, मेरे तो कान फट गए। काफ़ी ज़बरदस्त मॉडिफिकेशन हुई है ये इस कार में, पोलो GT।